जमाई, जिसे इंग्लिश में यॉनिंग कहते हैं, एक कुदरती अमल है जो अक्सर थकन या नींद की कमी की अलामत होती है। जब हम जमाई लेते हैं तो हमारे जिस्म में ऑक्सीजन की कमी पूरी करने की कोशिश होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा जमाई आने की कई मेडिकल वजूहात हो सकती है, जैसे कि नींद की कमी, ज़हनी दबाव या कुछ तिब्बी हालात जैसे कि डिप्रेशन या थायराइड की बीमारी। बाज़ औक़ात ये सिर्फ एक आदत भी हो सकती है। दिलचस्प बात यह है कि जमाई लेने से दिमाग को ताज़गी मिलती है और ये एक तरह का रिलैक्स करने का तरीक़ा भी है। तो अगली बार जब आप जमाई लें तो सोचें कि ये आपके जिस्म की नीज़ इस्लामी तौर पर भी जमाई को एक नापसंदीदा अमल बराए करम।